हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू अनदर शॉट। तो आज की शॉट के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ से फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। बिकॉज अभी हमने बहुत सारे लोगों के फ्री के साउंड इफेक्ट किए होते हैं अपने वीडियोस के लिए, अपने किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए। और वो सारे शॉट कहाँ से आए, तो बहुत सारे वेबसाइट जो पेड होते हैं, जो पैसे लेते हैं, पर आपको ऐसा फ्री वेबसाइट है जहाँ से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। लाइक तो सबसे पहले जो वेबसाइट आता है तो फ्री साउंड इफेक्ट, इसके अंदर बहुत सारे साउंड इफेक्ट फ्री हैं और बेसिकली म्यूजिक्स तक है। और इसके अंदर भी आपको बहुत सी जो ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स वो भी आपको मिल जाएंगे इसके प्लेलिस्ट ग्रुप में। तो भी इसके बहुत सारे साउंड इफेक्ट है, जैसे मैं यहीं से डाउनलोड करता हूँ। एंड किसी बंदे को पता नहीं है कि साउंड इफेक्ट की ज़रूरत है कितनी वीडियोज़ में, तो आप भी मेरे वीडियो चेकआउट कर सकते हो। मेरे को लिंक एंड डिस्क्रिप्शन में कॉमेंट में पिन कर दे रहा हूँ। लास्ट में थैंक्स फॉर वॉचिंग।